Welcome to Concept Education, the YouTube channel for Concept, Engineering Graphics, Mechanics and different subjects. In the previous lecture of Engineering Graphics, we have seen what is meant by horizontal plane, what is meant by vertical plane, what is meant by first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, first angle projection method, third angle projection method, etc., etc. And we have studied the exact concept of projection. So projection means simply to draw front view and top view as well as sometimes side view. Okay, so next step is to draw the projections of different objects. The object may be point, it may be line, it may be plane, it may be solid, it may be etc. So first today we'll see the projection of points. So in projection of points, considering a single point, say A, in first quadrant, second quadrant, third quadrant, and then fourth quadrant, one by one. So let's start with the first quadrant, right? That point A is 40 mm above HP. So how to read this? Above HP. And 30 mm in front of VP. How to read this? In front of VP. So this arrow upward means above HP, and this is in front of VP. So how is this position? Which is this quadrant? First quadrant. This is vertical plane. This is horizontal plane. So this is first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. So A point is 40 mm above HP, means above HP, 30 mm in front of VP, in front of VP. So this point is locked in this quadrant, that is in first quadrant. Okay, so we'll consider only that first quadrant here. I will show that diagram, only first quadrant. Okay. Like this, and this is the front direction. This is X, represents the front direction. This is VP, this is HP. Here it will be front view and it will be top view of that particular object. It may be point, it may be line, it may be solid, anything. So we have considered a point A. The name of this point is A. The location is 40 mm above HP. HP say upper, and in front of VP, some distance in front of VP. So this point is locked here. So I am showing that position of that point by faint lines, very faint lines. Okay. So this is point A. This is 40 mm above HP and 30 mm in front of VP. This is the position of the point A, right? This is point A. Now observe from front and look at this point. How it looks? Obviously it looks like a point, but where it will be? In VP. So it will be seen as a point. Which direction is this? Front direction. And the view obtained from front is front view. And the notation for front view is small a dash. Always remember, front view is denoted by dash, and that front view is always in VP. Remember this forever. So observe the same point from top. How it looks? Again a point. Where it will be? In HP. It will be top view. The view obtained from top is top view and denoted by small a. Fine. So this point A is 40 mm above HP and 30 mm in front of VP. Now observe, this is in imagination only, three dimensional imagination. This point A is 40 mm above HP and 30 mm in front of VP. So if you observe from front, this 40 will be seen in VP like this, 40 mm above HP, and this 30 will be seen here, that is in HP. Now
forget the original position. This procedure is same for all the chapters. First take the projections in your mind, then remove that object, and that point is gone, that object is gone, and what's remaining? The projections are there, only projections are remaining. Okay, now this imagination we have to convert into actual drawing, and before that just observe from front. So what you can see? You can see only front view. Can you see the top view at the same time? No. If you want to see the top view, we have to observe from top, but at the same time we can't see the front view. Means, because we have studied already in the first lecture, all the rays are parallel to each other and perpendicular to the reference plane. So when you observe front view, we can't see the top view. When you observe top view, we can't see the front view. This is the difficulty. And to solve this difficulty, we know that very important step. Look at this diagram. Rotate what? Only HP. Never rotate VP. Only HP. Rotate HP through 90 degrees in clockwise sense. So this part will go up. Front portion goes down. That back portion goes up. Back portion goes up. Right? So this is HP. This is VP. And just apply that step here. HP goes down. Right? Now, what happens after rotation? What we know? We know this line is XY. This junction is XY. This junction is XY. After rotation, it becomes plane 2D. This is XY line. That VP will remain above XY. This VP will remain above XY. Above XY. And what about HP? HP goes down. HP goes down. And this is the position of front view and top view, HP and VP here. This is VP. Okay. Now, observe this line and this line. Right now, these two lines are perpendicular like this. Now, after rotation, what happens? This becomes straight. This and this becomes straight in this way. So that faint line, that common line, it should be very light, very faint. This is called as a projector. Projector passing through front view and top view of that point A. So just observe and copy paste. This is 40 mm above HP. It goes above XY, right? And here it is A dash. And this 30 goes down, that 30 goes down, just mark here A at 30 mm. And how to show the dimensions? Okay, like this, draw faint line, very faint, you will draw a very faint line. Okay, I can't draw that much faint. This is dimension line, extension line, dimension line, extension line. This is 40 mm and 30 mm. We can give this dimension perpendicular to the dimension line with base towards line, base towards dimension line. Actually, if you observe from any particular direction, what should be highlighted? Only front view and top view should be highlighted. This is A. And this is nothing but the projection of this point. Actually, this is question and this is solution. I have shown this frame only for understanding. This is in first quadrant. Now, the same projection will be obtained by a short technique without this diagram. So, now, hum jump karenge yahan se yahan, direct. Just observe, 40 mm above HP. This distance is from HP, but that distance is visible in VP. Distance kahan se hai? HP se hai. HP se distance kahan dikhai deta hai? VP mein dikhai deta hai. To VP mein kaun sa view hota hai? Front view hota hai. Ye HP se distance hai, to yahan dikhega. To yahan kaun sa view hota hai? Front view hota hai. Front view connotation kya hota hai? A dash. Therefore at 40, it is A dash. अगर ये बिलो एचपी होता तो यहां होता, ठीक है?
वो भी कहा जाता वीपी में, तो भी क्या होता फ्रंट व्यू। सो एचपी से अबव या बिलो, फ्रॉम एचपी अबव एचपी बिलो एचपी नो प्रॉब्लम, इट मस्ट बी ए डैश। इफ इट इज फ्रॉम एचपी विजिबल इन वीपी देर इज फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इज डैश, दैट्स इट, रिमेंबर दिस लिंक। सो 30 mm फ्रॉम वीपी, इट मे बी इन फ्रंट ऑफ वीपी, इट मे बी बिहाइंड वीपी, बट दिस इज 30 mm इन फ्रंट ऑफ वीपी फ्रॉम वीपी। फ्रॉम वीपी कहाँ दिखेगा, अगर वीपी से डिस्टेंस है तो कहाँ दिखाई देता है एचपी में। एचपी शोज विच व्यू, टॉप व्यू, एंड टॉप व्यू इज डिनोटेड बाय ए, दैट्स व्हाई एट 30 टॉप व्यू विल बी देयर। इट इज फ्रॉम वीपी नॉट इन वीपी, ओके, फ्रॉम वीपी द डिस्टेंस इज फ्रॉम वीपी विजिबल इन एचपी, सो दैट 30 इज विजिबल इन एचपी एंड वी नो इन एचपी देयर इज टॉप व्यू इज ए, देयरफॉर दिस इज ए। And remember, if it is in front, means rightward arrow. If it is right, just go right, then down, right and down, right and down. If it is leftward arrow, it should not be towards, it should not be downwards. Left up, left up, left up. We'll see in the next quadrant. Okay. So this is, I will show directly. 40 above HP, above के लिए above लेना है. HP से डिस्टेंस VP में दिखेगा, VP में फ्रंट व्यू होता है, फ्रंट व्यू इज ए डैश एट वॉट डिस्टेंस 40। 30 mm राइट, एरो राइट में दिखा, कहाँ जाएंगे राइट डाउन, दिस इज ए, बिकॉज डिस्टेंस इज फ्रॉम VP विजिबल इन HP, HP में टॉप व्यू इज ए, दिस इज सेम एज दिस, राइट। अभी हम जाएंगे एक एक क्वाड्रेंट में, अब जाते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट, इसी पॉइंट में थोड़ी सी चेंज करेंगे। अब ओ एच पी सेम रखेंगे, 30 mm इन फ्रंट ऑफ वीपी के बजाय हम जाएंगे बिहाइंड। नाउ रीड दिस, अ पॉइंट ए इज 40 mm अब ओ एच पी एंड 30 mm बिहाइंड वीपी, कहाँ जाएगा अब ओ एच पी बिहाइंड वीपी सेकंड क्वाड्रेंट। अभी हम डायरेक्ट प्रोजेक्ट करेंगे, एक्स वाई लाइन प्रोजेक्टर 40 mm अब ओ एच पी, तो अब ओ इधर लेना है, कहाँ से डिस्टेंस है एचपी से, कहाँ दिखेगा वीपी में, वीपी में क्या होता है फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू कौन सा होता है डैश, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा ए डैश। आई रिपीट, 40 अबो एचपी दिखेगा कहाँ वीपी में, वीपी में फ्रंट व्यू इज डैश, देयरफॉर एट 40 डैश वुड बी देयर। 30 mm बिहाइंड, बिहाइंड लेफ्ट, कहाँ जाएंगे लेफ्ट अप, लेफ्ट अप इधर आएगा 30 पे ए पॉइंट। अब ए 30 पे आएगा एक पॉइंट, लेकिन वो ए आएगा या ए डैश आएगा, कहाँ से डिस्टेंस है वीपी से, कहाँ दिखेगा एचपी में, एचपी में क्या होता है टॉप व्यू, टॉप व्यू क्या होता है ए, इसलिए ए। सो यहाँ पे आएगा 30 और यहाँ पे आएगा 40 फ्री हैंड, ओके। तो सेकंड क्वाड्रेंट में देखो दोनों व्यूज ऊपर गए, समझ में आया। अब देखते हैं, अब मैं थोड़ा सा चेंज करता हूं, देखते हैं सॉल्यूशन में क्या फर्क पड़ता है। रीड दिस, 40 बिलो एचपी, 40 बिलो एचपी एंड 30 बिहाइंड वीपी, 30 बिहाइंड वीपी बिलो एचपी एंड बिहाइंड वीपी, विच क्वाड्रेंट थर्ड क्वाड्रेंट। तो जाते हैं थर्ड क्वाड्रेंट में, डायरेक्ट जाना है एक्स वाई लाइन फेंट प्रोजेक्टर 40 बिलो एचपी, ये बिलो, पहले अबो था अबो लिया, बिलो है तो बिलो लेना है, ये शॉर्टकट है बिलो एचपी। अब भले बिलो एचपी है लेकिन दिखेगा कहाँ वीपी में ही दिखेगा, तो वीपी में कौन सा भी होता है फ्रंट व्यू, फ्रंट क्या होता है डैश, इसलिए डायरेक्ट डैश लेना है एट व्हाट डिस्टेंस 40, 40 बिलो एचपी, डिस्टेंस इज फ्रॉम एचपी विजिबल इन वीपी, वीपी में फ्रंट व्यू इज डैश। बिलो एचपी है, आई रिपीट, हमेशा फ्रंट व्यू ऊपर होता है ऐसा नहीं, बिलो एचपी है वीपी में दिखेगा, वीपी में फ्रंट टू फ्रंट इज डैश हमेशा के लिए। 30 mm बिहाइंड वीपी, बिहाइंड वीपी ऐसा लेफ्ट, कहाँ जाएगा ऊपर, ये रहा ऊपर। अब कहाँ से डिस्टेंस है वीपी से, दिखेगा कहाँ एचपी में, एचपी में क्या होता है टॉप व्यू इज ए, एट व्हाट डिस्टेंस 30, ये आ गया थर्ड क्वाड्रेंट। याद करो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट में क्या डिफरेंस है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में ए डैश ऊपर था ए नीचे था, अब उल्टा हो गया, ये हो गया थर्ड क्वाड्रेंट। अभी बचा है लास्ट क्वाड्रेंट, दैट इज फोर्थ। हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा चेंज करेंगे इस तरह से, रीड दैट पॉइंट, 40 mm बिलो एचपी, तो ये बिलो लेना है,
दिखेगा कहाँ, वीपी में। वीपी में क्या होता है, फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू कौन सा होता है, डैश। इसलिए इधर ए डैश एट व्हाट डिस्टेंस, 40। 30 mm राइट, राइट बोलो डाउन, दिस इज डाउन। कितने डिस्टेंस पे, 30। ये 40 है और ये 30। कहाँ गए दोनों, नीचे। फोर्थ क्वाड्रेंट में दोनों व्यूज नीचे। समझ में आए। अभी मैं चारों क्वाड्रेंट्स एक साथ बता देता हूँ। ये कॉमन रेफरेंस लाइन, फर्स्ट पॉइंट। अब इसको हम यहाँ लेते हैं फास्ट एकदम। 40 अबो एच पी दिखेगा वीपी में। वीपी में फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इज ए डैश 40। 30 mm इन फ्रंट ऑफ वीपी, राइट डाउन ए एट व्हाट डिस्टेंस, 30। सेकंड क्वाड्रेंट, 40 अबो एच पी एंड 30 बिहाइंड वीपी। 40 अबो एच पी, 40 अबो एच पी दिखेगा वीपी में, उल्टा होता है। एच पी से डिस्टेंस वीपी में दिखेगा, अबो एच पी अबो आया, दिखेगा वीपी में। वीपी में फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इज डैश, इसलिए इधर ए डैश एट व्हाट, 40 सेम। 30 mm राइट नहीं है अभी, लेफ्ट है, लेफ्ट अप। तो वीपी से डिस्टेंस कहाँ दिखेगा, एचपी में। एचपी में क्या था, टॉफी, टॉफी इज ए। ये 30 और ये 40। कौन से क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में दोनों व्यूज ऊपर, ठीक है। अब ये थर्ड क्वाड्रेंट क्या चेंज करते, देखिए सिर्फ ये है 40 mm बिलो, कहाँ है, एचपी से है, दिखेगा कहाँ, वीपी में। वीपी में क्या होता है, फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इज ए डैश, इसलिए ए डैश, ए डैश नीचे आ गए। 30 mm बिहाइंड, लेफ्ट अप, ऊपर जाएगा। वीपी से डिस्टेंस एचपी में, एचपी में टॉप व्यू, टॉप व्यू इज ए, इसलिए इधर आएगा 30 पे ए, इधर 40। अब देखो इसमें और इसमें कंपेयर करो, दोनों अपोजिट। अब 40 बिलो एचपी एंड 30 इन फ्रंट ऑफ वीपी, बोलो 40 बिलो एचपी दिखेगा वीपी में। वीपी में फ्रंट व्यू, फ्रंट इज ए डैश, दिस इज ए डैश। 30 mm राइट डाउन, ये जाएगा नीचे। देखो ये और ये दोनों कैसे अपोजिट। सो रिमेंबर, इन सेकेंड क्वाड्रेंट दोनों व्यूज ऊपर, फोर्थ क्वाड्रेंट दोनों व्यूज नीचे। इधर दोनों व्यूज ओवरलैप होते, इधर भी ओवरलैप होते, इसलिए सेकेंड एंगल प्रोजेक्शन मेथड और फोर्थ एंगल प्रोजेक्शन मेथड यूज नहीं करते, एक्सेप्ट प्रोजेक्शन ऑफ लाइंस, राइट। फिर से एक बार बता देते, ओनली फर्स्ट एंड थर्ड एंगल प्रोजेक्शन मेथड्स आर देयर। नाउ ए इज ऑन बोथ एचपी एंड वीपी, तो कहां होगा पॉइंट, एचपी में भी और वीपी में, ऐसी कौन सी जगह है, वो जगह है डायरेक्ट एक्स वाई लाइन। सपोज ये पी पॉइंट लेता हूं मैं, तो उसका फ्रंट व्यू उधर ही आएगा, स्मॉल पी डैश, टॉप व्यू भी उधर ही आएगा, तो दोनों व्यूज एक ही जगह पे आएंगे। तो उसको रोटेट करो, कुछ भी करो, कहां पे आएगा, डायरेक्ट इधर एक्स वाई पे, स्मॉल पी डैश और पी। ये ऐसा कब, व्हेन अ पॉइंट इज ऑन बोथ एचपी एंड वीपी जंक्शन पे, एक्स वाई लाइन के जंक्शन, सॉरी एचपी वीपी के जंक्शन पे। अब उन्होंने बोला कि एक पॉइंट है एचपी में, डायरेक्ट एचपी में, ऑन एचपी, सपोज ए पी पॉइंट ऑन एचपी एंड सम डिस्टेंस इन फ्रंट ऑफ वीपी, क्या होगा, सम डिस्टेंस इन फ्रंट ऑफ वीपी से 20 mm, पॉइंट पी इज ऑन एचपी एंड 20 mm इन फ्रंट ऑफ वीपी। क्या करे, इसको सामने से देखो, वो उसका फ्रंट टू डायरेक्ट आएगा एक्स वाई पे, इसको कहते पी डैश, और ये पी को ऊपर से देखो तो उसका टॉप व्यू उधर ही आएगा, स्मॉल पी, समझे। अब रोटेट करो, क्या होगा, रोटेट तो करना ही है, क्या होगा, पी गोज डाउन, पी नीचे जाएगा, ये गया नीचे पी। अब ये 20, ये 20 है, ये पी डैश कहाँ है, ऑन एक्स वाई, सिंपल। अब उन्होंने कहा है पी इज ऑन वी पी डायरेक्ट एंड सम डिस्टेंस अबव एच पी से 20, 30, कुछ बिलो 30 mm अबव एच पी, यहां दिखेगा अपना टेक्निक है, अबव एच पी दिखेगा वीपी में। वीपी में फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू इज डैश, इसलिए इधर क्या आएगा, डैश 30 डिस्टेंस पे। अब ये पी पॉइंट डायरेक्ट दीवार पे है, वॉल पे है, ऑन वीपी है, तो उसको ऊपर से देखो जरा, इस पॉइंट को ऊपर से देखो, डायरेक्ट कहां दिखेगा, एक्स वाई पे, दिस इज पी, दिस इज स्मॉल पी, दैट्स इट। उसको रोटेट करने के बाद कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इधर ही आएगा। अब ये पी डैश एक्स वाई पे और इधर पी एक्स वाई पे है, इसको कहते हैं पॉइंट ऑन एच पी, ऑन एच पी है तो पी डैश एक्स वाई पे आएगा, और ये पी पॉइंट कहाँ था, वीपी में, ऑन वीपी। अगर ऑन वीपी है तो कौन आएगा एक्स वाई पे, टॉप व्यू एक्स वाई पे आएगा, ऑन एच पी है तो फ्रंट व्यू एक्स वाई पे आएगा, ऑन वीपी है तो
टॉप व्यू एक्स वाई पे आएगा। अब और एक बार शॉर्टकट, अगर अबो एच पी बोला तो कहाँ दिखेगा, वीपी में। वीपी में क्या होता है, फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू डैश होता है, ठीक है, इधर आया डैश। बिलो एच पी बोला तो, बिलो एच पी बोला तो भी वीपी में दिखेगा, वो भी फ्रंट व्यू होता है इसलिए डैश। अभी ऑन एच पी बोला है तो भी डैश ही आएगा, ठीक है, सिर्फ कहां पे आएगा, ऑन एक्स वाई। ऑन एच पी बोला तो भी ए डैश ही आएगा, याद रखिए, अबो एच पी तो भी डैश, बिलो एच पी तो भी डैश, ऑन एच पी तो भी डैश। सिमिलरली वीपी, इन फ्रंट ऑफ वीपी क्या आएगा, एचपी में दिखेगा, एचपी में टॉप व्यू होता है इसलिए ए। बिहाइंड वीपी बोला तो एचपी में दिखेगा, वो भी ए। ऑन वीपी बोला तो भी ए, कहां पे, एक्स वाई पे। इस तरह से याद रखो, एचपी से डिस्टेंस, बिलो हो, अबो हो, ऑन एचपी हो, डायरेक्ट ए डैश। वीपी से आगे हो, पीछे हो, ऑन वीपी हो, हमेशा ए लेना है। समझ में आया सबको? तो हमने फर्स्ट क्वाड्रेंट देखा, सेकंड क्वाड्रेंट देखा, थर्ड क्वाड्रेंट देखा, फोर्थ क्वाड्रेंट देखा, ऑन बोथ एचपी वीपी देखा, उसको हम बोलते हैं ऑल फोर क्वाड्रेंट्स। फिर हमने एचपी में देखा, वीपी में देखा, अलग अलग, ठीक है, और सबका टेक्निक देखा। समझ में आया इतना? ओके, अब ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट था, इसके ऊपर ही सब आगे का सफर हमें तय करना है, उसके बाद हम देखेंगे प्रोजेक्शन ऑफ लाइंस। थैंक यू।